यार यहाँ पर मैं पिछले 10-15 दिनों से मैं नोटिस कर रहा हूँ मुझे अपने इस रेडमी मोबाइल फ़ोन में स्पीकर की आवाज़ बहुत ही कम हो गई है। ऐसे में ना ही मेरा रेडमी का फ़ोन कहीं नीचे गिरा है, ना ही पानी में गिरा है। लेकिन पता नहीं क्या हो गया मेरे रेडमी मोबाइल फ़ोन में स्पीकर की आवाज़ इतनी कम हो गई है। ऐसे में मुझे अपने रेडमी मोबाइल फ़ोन में कोई भी न्यूज़, कोई भी म्यूज़िक सुनना पड़ता है। कॉलिंग के टाइम मुझे स्पीकर को कान के नज़दीक रखना पड़ता है, फिर जाकर कहीं मुश्किल से सुनाई दे रहा है। बहुत ही स्लो वॉल्यूम का प्रॉब्लम आ रहा है। तो दोस्तों पता क्या, मैंने पता चला इस टाइम बहुत सारे रेडमी मोबाइल फ़ोन जिनके साथ सेम ही स्लो वॉल्यूम का प्रॉब्लम आ रहा है। उनके रेडमी मोबाइल फ़ोन में भी स्पीकर की आवाज़ बहुत ही कम हो गई है। तो दोस्तों पता क्या, मैंने पता चला सेम यही कॉमन प्रॉब्लम इस टाइम Redmi Note 15 SE मोबाइल फ़ोन में भी यहाँ पर आ रही है। उनके स्पीकर में भी आवाज़ बहुत ही कम हो गई। तो दोस्तों मैं आपको बताऊँ, चाहे आपके पास Redmi कंपनी का कोई सा एक मॉडल का मोबाइल फ़ोन क्यों ना हो, Redmi Note किसी भी सीरीज़ का फ़ोन करो, तो ऐसे में 4G हो, 5G नया पुराना हो, तो ऐसे में अगर आपके Redmi मोबाइल फ़ोन में भी स्लो वॉल्यूम का प्रॉब्लम आ रहा है, आवाज़ कम आ रही है, तो आज की इस वीडियो में आपको टोटल 3 ऐसी सेटिंग्स बताऊँगा, जिन 3 सेटिंग्स को एनेबल करके चुटकियों में आपकी आँखों के सामने Redmi मोबाइल फ़ोन में वॉल्यूम को इंक्रीज़ करके बताने वाला हूँ। मैं ये नहीं बताऊँगा उन 3 सेटिंग्स को एनेबल करने के बाद आपका Redmi मोबाइल फ़ोन का स्पीकर डीजे की तरह बजेगा, लेकिन इतना ज़रूर बताऊँगा जैसे ही आप अपने रेडमी मोबाइल फ़ोन में उन 3 सेटिंग्स को एनेबल करेंगे, जैसे आपके नए-नए रेडमी मोबाइल फ़ोन में स्पीकर की एकदम बढ़िया आवाज़ आ रही थी, ठीक वैसे ही आने लग जाएँगी। तो कौन-सी वो 3 सेटिंग्स है, तो आइए फिर इस वीडियो में जानते हैं। आगे हम अपने रेडमी मोबाइल फ़ोन की होम स्क्रीन पर आने के बाद आपको अपने रेडमी मोबाइल फ़ोन में स्लो वॉल्यूम की प्रॉब्लम को फिक्स करने के लिए उन तीनों टेक्निक्स में से पहला सेटिंग करना है। आपको अपने रेडमी मोबाइल फ़ोन की होम स्क्रीन पर आने के बाद आपको अपने रेडमी मोबाइल फ़ोन में यहाँ पर सेटिंग एप्लीकेशन दिख रहा होगा। आपको अपने रेडमी मोबाइल फ़ोन में सेटिंग एप्लीकेशन को ओपन करना है। सेटिंग का ऐसा इंटरफेस आएगा, बहुत सारे फीचर आएंगे, वाई-फाई का, मोबाइल नेटवर्क का, ब्लूटूथ का कनेक्शन शेयरिंग का, तो आपको स्क्रॉल करना है। यहाँ पर आपको डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस का जो साउंड एंड वाइब्रेशन होगा, इस पर क्लिक करना है, स्क्रॉल करना है। यहाँ पर आपको बहुत सारे फीचर आते हैं, मीडिया का, रिंगटोन का, नोटिफिकेशन का, अलार्म्स का, कुल मिला के आपको हर किसी ऑप्शन को फुल कर देना है। फुल करने के बाद आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद अब यहाँ पर आपको दूसरा इंपॉर्टेंट सेटिंग करना है। अब आपको अपने रेडमी मोबाइल फोन में यहाँ पर दूसरा सेटिंग यही करना है, आपको अपने रेडमी फोन में डुप्लीकेट ऐप्स को, थर्ड पार्टी एप्लीकेशन को, फालतू के ऐप्स को, एक्सटर्नल एप्लीकेशन को डिलीट करके अनइंस्टॉल करना है। दोस्तों क्या होता है ना कि आज के डेट में बहुत सारे मोबाइल फोन इधर यहाँ पर यही मिस्टेक करते हैं। वहीं कुछ पेरेंट्स के करते हैं, वो अपने बच्चों को फोन देते हैं, वो यहाँ पर गेम खेल रहे थे, कोई वीडियोस देख रहे थे, कोई ऐड अच्छी आई, क्लिक किया, वहीं से एप्लीकेशन इंस्टॉल कर दी, कभी कोई थर्ड पार्टी गेमिंग एप्लीकेशन इंस्टॉल कर दी। दोस्तों जितना ज़्यादा एप्लीकेशन आप अपने रेडमी मोबाइल फोन में इंस्टॉल करेंगे, उतना ज़्यादा आपके रेडमी मोबाइल फोन के प्रोसेसर पर लोड पड़ेगा। जितना ज़्यादा आपके रेडमी मोबाइल फोन के प्रोसेसर पर लोड पड़ेगा, उतना ज़्यादा आपके रेडमी मोबाइल फोन में प्रॉब्लम्स क्रिएट होगी। कभी आपके रेडमी मोबाइल फोन में आवाज़ कम हो जाएगी, कभी आपके रेडमी मोबाइल फोन में बैटरी जल्दी खत्म हो जाएगी, कभी आपके रेडमी मोबाइल फोन हैंग करने लग जाएंगे, कभी आपके रेडमी मोबाइल में ओवर हीटिंग का इशू देखने को मिलेगा। इस टाइप के आपको बहुत सारे टेक्निकल इशू देखने को मिल सकते हैं। इसलिए आपको दूसरा सेटिंग ये करना है, रेडमी मोबाइल फोन में डुप्लीकेट ऐप्स को, थर्ड पार्टी एप्लीकेशन को, फालतू के ऐप्स को डिलीट करके अनइंस्टॉल करना है। एक दो एप्लीकेशन आप रखिए जो डेली लाइफ में यूज करते हैं, बाकी फालतू के ऐप्स को डिलीट करके अनइंस्टॉल कर दें। जैसे ही अनइंस्टॉल करेंगे, अब आपको लास्ट एंड फाइनल सेटिंग, सबसे इंपॉर्टेंट सेटिंग कौन सी ऐसी करनी है जिस सेटिंग्स को एनेबल करते ही तुरंत आपके रेडमी मोबाइल फोन में वॉल्यूम की इंटेंसिटी इंक्रीज होने वाली है। उस सेटिंग को करने से पहले वीडियोस को लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि मोस्ट हेल्पफुल वीडियो होने वाली है आप सभी रेडमी मोबाइल फोन यूजर्स के लिए। यहाँ पर आपको फाइनल सेटिंग करना है, जो भी रेडमी मोबाइल फोन का पावर बटन है इसको लॉन्ग प्रेस करना है, तो आपके सामने दो ऑप्शन है, पावर ऑफ का, रिस्टार्ट का। मुझे रिस्टार्ट आ रहा है, हो सकता है आपके पास रेडमी कंपनी का कोई दूसरे मॉडल का फोन करो, तो आपको रिस्टार्ट की जगह रिबोट आए, रीसेट आए, पावर ऑफ आए, इन चार के माने से आपके रेडमी फोन में कोई भी डेटा डिलीट नहीं होगा। डेटा आपके रेडमी फोन में तब डिलीट होता है जब फॉर्मेट लगाते हैं, अदरवाइज रिस्टार्ट, रिपोर्ट, रीसेट से आपके रेडमी फोन में कोई भी डेटा डिलीट नहीं होगा। जैसे ही आप रिस्टार्ट या रिपोर्ट मारने के बाद आपका रेडमी का फोन ओपन हो जाएगा, उसके बाद जब भी आप अपने रेडमी मोबाइल फोन में कोई भी म्यूजिक न्यूज प्ले करें, एकदम बढ़िया से स्पीकर का आवाज आएगा। अब आपको स्लो वॉल्यूम का इशू देखने को नहीं मिलेगा। वीडियो अच्छी लगी, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। थैंक यू।